क्या भाई, कैसी बारिश है तुम्हारे यहाँ? तेरा घर मेरे घर के एकदम बाजू में है, तो हमारे घर बारिश नहीं आएगी क्या? अरे ऐसा नहीं मेरे भाई, कभी कभी होता है कि एक घर पे बादल होता है, दूसरे घर पे बादल नहीं होता। मैं तो तेरे घर पे बादल नहीं होगा तो वहाँ बारिश नहीं होगी, ऐसा निर्दोषली पूछा मैंने भाई। अरे जाना यार। अरे लेकिन तो जा किधर रहे? तेल लेने। अच्छा जाना किधर? अबे तेल लेने जाए तो तेल लेने ही जाएगा ना, किधर जाएगा? मुझे पूछ रहे हैं सामने। नॉनसेंस। अबे ऐसे बात करनी हो ना तो बुलाना ही नहीं चाहिए। अबे मैंने तुझे इधर नहीं बुलाया, तेरे हालचाल पूछे थे कि क्या भाई ऐसा तू इधर चल के आ गया? बेरोजगार कहीं का, कोई काम धंधा तो है नहीं, पंचायत एक नंबर का बेरोजगार। कैसे कैसे लोग